हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है विलेज कपल ब्लॉग में। तो दोस्तों देख सकते हो, ये थोड़ा सा मात्र अटका हुआ है, उसके बाद में ये गिर जाएगा दोस्तों। मात्र थोड़ा सा बारिश में पूरा हाल बेहाल कर रखा है। और नीचे भी देख सकते हो, इधर पूरा पानी भर चुका है दोस्तों, देख सकते हो पूरी तरह से पानी भर चुका है। और घर का हाल ऐसे हो रखा है, पूरी तरह कीचड़ हो रखा है, देख सकते हो पूरा एकदम कीचड़। और इधर पानी भर रखा है दोस्तों, देख सकते हो पूरा गिर चुका है दीवार। और ये दरवाज़ा भी अलग हो चुका है, और ऊपर का साइड तरफ से पूरा ख़त्म हो चुका है। और दरवाज़ा टूट के पूरा निकल चुका है बाहर। और इधर का भी ये पूरा निकल चुका है, ये दीवार सिर्फ बचा हुआ है। उसके बाद में पूरा का पूरा दीवार ख़त्म हो जाएगा गाइस।